अच्छा, कौन लोग होते हैं जो ज़्यादा रिस्क पे रहते हैं इस खांसी के हवाले से? देखें, वो लोग जिनका इम्यून सिस्टम वीक होता है, वो लोग तो हाई रिस्क पे रहते हैं खांसी के हवाले से। इसके अलावा अगर किसी को सांस के हवाले से कोई तकलीफ़ है, कोई बीमारी है, कोई क्रॉनिक कंडीशन है, जैसे टीबी हो गई या इस तरह की और चीज़ें हो गई, सीओपीडी हो गई, तब वो लोग भी ज़्यादा इस रिस्क पे रहते हैं। इसके अलावा एनवायरमेंटल कंडीशन, जैसे मैंने बताया, ख़ास करके पोलन का सीज़न होता है तभी उनको हो जाएगी, या फिर पोल्यूशन होगा, धुआं होगा, मिट्टी धूल वगैरह, इस कंडीशन में भी जो लोग रहेंगे तब भी उनको हो जाएगी। या फिर कोई भी बंदा किसी भी स्पेसिफिक एलर्जी से मुतासर हो रहा है तो फिर उसको भी ये खांसी हो जाएगी।